કરજણ ખાતે આજરોજ તારીખ પચીસમી એપ્રિલ બે હજાર પચીસને શુક્રવારના જુમાના પવિત્ર દિવસે કરજણ મુસ્લિમમાં તમામ મુસ્લિમ ભાઈઓ ભેગા મળીને જમ્મુ કાશ્મીરના પહેલગામ ખાતે બે દિવસ પહેલાં આતંકવાદીઓ દ્વારા જે હુમલો થયેલ છે તેમાં અઠ્યાવીસ ભારતીયોનું મૃત્યુ થયેલ છે તેના સખતમાં સખત શબ્દોમાં વખોડી કાઢતો ઠરાવ પસાર કર્યો હતો અને કાળી પટ્ટી બાંધી શોકની લાગણી વ્યક્ત કરવામાં આવી હતી મુસ્લિમ વેપારી એસોસિએશન દ્વારા ઠરાવ પસાર કરવામાં આવ્યો હતો आज इस वक्त हम जुमा के दिन मस्जिद गरीब नवाज़ सरजन में नमाज जुमा के बाद आज हम इस वक्त जमा हुए हैं मकसद यह है कि अभी दो दिन पहले एक हमला हुआ पहलगाम में आतंकवादियों ने जो नहर के लोगों को गोलियों से भून दिया सरासर ये गलत है और हम सब उनके दुख दर्द में शरीक है और ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है न तो दीन इसकी इजाज़त देता है न हमारे प्रॉफिट ने उसकी इजाज़त दी है वो लाख अपने आप को मुसलमान कहते रहे मगर वो मुसलमान नहीं है वो इंसानियत के दुश्मन है हुकूमत वक्त से हमारी गुजारिश है अपील है कि ऐसे लोगों को ऐसी सजा दी जाए ताकि दूसरों के लिए एक इबरत का निशान बने साथ साथ दूसरा दूसरी बात ये भी है कि अभी जो सरकार की तरफ से जो दो बिल लाए गए हैं एक वकफ़ अमेंडमेंट बिल और दूसरा यूसीसी, तो ये दोनों जो बिल है वो शरीयत के भी खिलाफ है और संविधान के भी खिलाफ है तो हमारे हुकूमत वक्त से हम ये पैगाम देते हैं कि मजहबी मामल के अंदर सरकार दखल अंदाजी न करे क्योंकि तो संविधान ने हमें जो हकूक दिए है वकफ़ अल्लाह की प्रॉपर्टी है एक मुसलमान अपनी जायदाद को अल्लाह के घर में देता है वो वकफ़ है और क्यामत तक वो वकफ़ रहेगी लिहाजा सरकार से गुजारिश है कि इन दोनों बिलों को वापस ले आज इस वक्त मस्जिद गरीब नवाज रहमत शुभ मंगलम सोसाइटी कर्ज़ हम यहाँ जमा हुए हैं और हम पैगाम दे रहे हैं कि सरकार जो है दोनों बिलों को वापस ले ये हमारी उम्मीद है के और दुनिया के सारे ममालिक को यह खबर दी जाती है कि जो कश्मीर में हमला हुआ है अट्ठाईस जने पर हमला हुआ है इसमें इस्लाम का कोई ताल्लुक नहीं है और इस्लाम तो वो धर्म है जो रास्ते में कांटा तो कांटा पड़ा हुआ हो उसे भी हटाने का हुक्म दे रहा है इस्लाम तो ये बताता है कि रास्ते में पत्थर पड़ा हो उसे भी हटाना सवाब है भेसे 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 उसको हटाना सवाब है तो ये जो कश्मीर में हमला हुआ है मुसलमानों का कोई इसमें दखल है ही नहीं है बल्कि इस्लाम तो यही बताता है शांति और सुकून का अमन फैलाता है दुनिया के सारे इलाकों में देखा जाएगा मुसलमान यही एक हक की आवाज़ बुलंद करेगा कि इस्लाम शांति और अमन का पैगाम देता है देता आया है देता है और देता रहेगा और इस जो बिना बनी है उसको हम इस्लाम सख्त शब्दों में बखोड़ते हैं इसका हम हम खिलाफ है। इसका विरोध तो करते हैं इसका हम खिलाफ है ये जो हमला हुआ है इसके तो पूरे सारे दुनिया के मुसलमान खिलाफ है उससे ये जो हमला हुआ है जो हमला किया गया है जो मारा गया है हम उसके खिलाफ है हमारा इसमें कोई दखल नहीं है अठाईस लोगों ने मौत તેને અમે બધાને શ્રદ્ધાંજલિ આપીએ છીએ અને તેમની સાથે છે તેમના પરિવારની સાથે છે અમને તમામની સંવેદના અમારા દિલોમાં છે આમ તમામ તે તમામ આતંકવાદી કોઈ ધર્મ નથી તેનો વિરોધ કરીએ છીએ અને સખત વિરોધ કરીએ છીએ આજે તમામ જુમ્માની નમાજ પછી તમામ આલમ ઇસ્લામના જેટલા બી ઇલાકાના માણસો બધા ભેગા થયા છે અને તેનો નોરે મોહમ્મદ ફ્રેન્ડ સર્કલ તથા તમામ મુસલમાન બિરાદર તમામનો વિરોધ કરે છે સખત વિરોધ કરે છે જમીન થી નામ ચાલી રહ્યું છે બીજું કઈ છે નથી અમે કરજન તરફ અમે તરફથી બધા તરફથી બધા મુસલમાન ભાઈ તરફથી વિરોધ કરીએ છીએ અને બધા હિન્દુ મુસલમાન સાથે સાથે રહીને આનો વિરોધ કરવો અને અમે બધા વિરોધ કરીએ છીએ અને દેશમાં બસ બનાવ્યો हुआ है और दो भरी हादसा है उन हादसे में जो करजन के मुसलमान है उन करजन के मुसलमान इस बात पर ये इतफाक़ करते हैं कि जो हादसा करने वाले हैं उनको पकड़ा जाए और उनके हवाले से करजन के जो मुसलमान हैं वो मुसलमान उनके साथ है उनके हमदर्द है और जो वहाँ पर हादसा किए हैं उनको कानूनी तौर पर पकड़ करके जल्द से जल्द कानूनी सज़ा मिलनी चाहिए ये तर्जन के मुसलमानों की अपील है यहाँ पे हिंदुस्तान के, के कानून से ताकि उनको जल्द से जल्द उनकी सज़ा मिले गाड़ी पट्टी मुसलमानों જમ્મુ જમ્મુ કાશ્મીરના પહેલગામ ખાતે જે બનાવ બન્યો છે આતંકવાદીએ જે હુમલો કર્યો છે એના વિરોધમાં કરજણ જામા મસ્જીમાં જુમ્માની નમાઝ પછી તમામ મુસ્લિમોએ ભેગા મળી અને આ આતંકવાદીઓના કૃત્યને વખોડી કાઢ્યું છે અને તમામ મુસલમાનોએ કાળી રીપીટ પહેરી કાળી પટ્ટી પહેરીને એનો વિરોધ દર્શાવ્યો છે